आंतरिक आवाज़ पर ध्यान दें। आंतरिक आवाज़ हमारे निर्णयों में मदद करती है। यह हमें जीवन में सही दिशा दिखाती है। इससे हमारा भय व संकोच दूर होता है। इसके द्वारा हम अपने हृदय के सत्य को पहचान सकते हैं। यह हमें भविष्य के प्रति जागरूक बनाती है। यह हमें अपने उद्देश्य के प्रति स्पष्टता देती है। इससे हमें अपने कार्यों की जिम्मेदारी मिलती है। उदाहरण, शांत वातावरण में बैठकर आंतरिक आवाज़ को सुनने की कोशिश करें। इससे आत्म साक्षात्कार में मदद मिलेगी। अगर आप भी अपनी आंतरिक आवाज़ को सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।